हेलो एवरीवन। कैसे पता चलेगा बच्चे को सांस लेने में दिक्कत हो रहा है कि नहीं। अगर बच्चा सांस लेने के टाइम सीने के नीचे चीज़ या गले के अंदर ऐसा घुस रहा है, ये बार बार सांस ले रहा है, सांस लेने के टाइम सीने के नीचे का चीज़ ऐसा अंदर घुस रहा है या गले के नीचे का चीज़ अंदर घुस रहा है, या 1 मिनट में 60 बार से ज़्यादा या 50 बार से ज़्यादा सांस लेता है, तो बच्चे को सांस का तकलीफ़ हो सकता है। या बच्चे का फेफड़े का चीज़ ऐसा अंदर घुसेगा, तब जाकर बच्चे को डॉक्टर के पास लेके जाना।